बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका भाई हमजा अजीज़ खान एक बार फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। फैसल हिल्स ए ब्लॉक के अंदर मौजूद हूँ और जैसे कि आप सब लोग जानते हैं कि एंड्रॉयड प्रॉपर्टीज़ प्लॉट्स के साथ साथ कंस्ट्रक्शन का काम भी करता है। और इस टाइम हमारी फर्स्ट फ्लोर की जो ए ब्लॉक के अंदर 12-16 नंबर प्लॉट है, उसकी फर्स्ट फ्लोर की कंक्रीट चल रही है। आपको सबसे पहले हम अपनी प्रोजेक्ट की क्वालिटी दिखाएंगे और उसके बाद हम आपको क्लाइंट का रिव्यू भी देंगे। हारिस भाई मेरे साथ खड़े हुए हैं, डिटेल्स आपको सारी चीज़ें समझाएंगे। मैंने हमेशा एक चीज़ अपनी वीडियो में बात की है कि एंड्रॉयड प्रॉपर्टीज़ जो है ना, क्वालिटी पे कंप्रोमाइज़ बिल्कुल नहीं करती। जितना स्टील इस छत पे यूज़ हुआ हुआ है ना, मैं जितने भी मेरे इन्वेस्टर्स भाई हैं या जितने भी क्लाइंट्स हैं जिन्होंने 7 मरला का अभी तक जो है फर्स्ट फ्लोर की स्लैब की कंक्रीट करवाई है ना, अगर इतना स्टील किसी ने अपने छत के ऊपर यूज़ किया है ना, जो मेरा कैमरामैन आपको दिखा रहा है, जिस तरह प्रॉपर अपनी अपनी जगह पे बीम दी है, जिस तरह प्रॉपर हमने इसको एज़ पर ड्राइंग काम किया है, मैं आपको यकीन के साथ कह सकता हूँ कि हर बंदे के बस की बात नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी कंक्रीट है, ये हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है। हम हारिस भाई को मुबारकबाद भी देना चाहेंगे। और जिन लोगों ने ऐसा काम करवाया है अभी तक फैसल हिल्स के अंदर, क्योंकि इस प्रोजेक्ट की मैंने आपको पाइल वर्क भी दिखाया था कि कैसे कैसे हम पाइल वर्क कर रहे हैं और जो जो चीज़ें साथ साथ इस प्रोजेक्ट की चल रही थी मैं आपको साथ साथ वीडियो में शो करवा रहा था। तो जिन बंदों ने ऐसा काम अभी तक करवाया है, जिन लोगों ने फैसल हिल्स ए ब्लॉक के अंदर जो एग्जेक्टिव ब्लॉक के अंदर, आपने मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है कि हमारा ऐसा काम सेम हमने ऐसा ही स्टील अपने छत के ऊपर डाला था। ये मैं आपको बताऊं कि आम रूटीन में 7 मरला की साइड के ऊपर इतना स्टील छत के ऊपर यूज़ नहीं होता। ये मैं चैलेंज करने को तैयार हूँ। अब कंक्रीट चल रही है अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ी सी हम बात हारिस भाई से भी करेंगे, इनसे अपनी कंपनी का रिव्यू लेंगे। ये आपको डिटेल से बताएंगे कि ये हमारे से खुश हैं नहीं खुश। देखें, ये कोई प्लान वीडियो नहीं है। हमने वीडियो मतलब कि ऐसे ही मतलब ऊपर आए छत का काम देखने आए, हमने स्टार्ट कर दी। तो मैंने कहा हारिस भाई से भी थोड़ी सी बात करेंगे। तो हारिस भाई, सबसे पहले तो मैं आपको मुबारकबाद देना चाहूँगा। बहुत बहुत शुक्रिया कि आपकी फर्स्ट फ्लोर की कंक्रीट चल रही है। तो सबसे पहले ये बताएं कि जो हमने आपसे अभी तक वादे किए थे, क्या वो पूरे हुए हैं? क्योंकि अभी तक जो है जो हमने काम कर रहे हैं, मुझे तो मैं मतलब कि खुद तब सेटिस्फाई होता जब क्लाइंट सेटिस्फाई होता। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आप सेटिस्फाई हैं हमारे काम से? जी जी बिल्कुल, काफ़ी इन्होंने अच्छा काम किया है। और ये है कि जहाँ पे भी मतलब कोई मसला परेशानी आती रही है, ये हमारे साथ कोऑपरेट करते रहें बिल्कुल। क्योंकि थोड़ा बहुत काम हमें भी पता है, हमें मतलब अपने तौर पे कहीं भी कोई चीज़ लगती थी कि हम उसी टाइम हमजा भाई को कॉल करते रहे, हमजा भाई ने उसी टाइम उस प्रॉब्लम को फिक्स किया है। मैं तो आपको एक चीज़ बताता चलूँ कि हारिस भाई खुद भी सिविल इंजीनियर हैं। हारिस भाई ने बड़ी बड़ी एम्बेसीज में काम किया है, तो ये भी ड्राइंग को जानते हैं। हारिस भाई, ये बताएं कि आपने भी ड्राइंग का साथ हमने भी आपसे गाइडलाइन ली है, ये नहीं कि हम मतलब 30 मार्क हाँ खुद नहीं है। तो ये बताएं कि क्या मतलब कि ड्राइंग के मुताबिक काम हुआ है, जैसे ड्राइंग में चीज़ें थी, जी जी जैसे स्टील बिल्कुल, अभी इस टाइम है? जी बिल्कुल, काफ़ी हद तक मतलब अभी जो है स्टील अच्छा डला है, इसमें प्रॉपर एज पर ड्राइंग डला है और अच्छा काम हुआ है देखिए जी, इंशाल्लाह। देखिए जी, हम प्रायोरिटी अपने क्लाइंट को देते हैं। क्लाइंट सेटिस्फाई जब तक नहीं है तो हमारे काम करने का भी फायदा नहीं है। जहाँ जहाँ हमें हारिस भाई ने कहा ये काम करना है, ऐसे करना है, हमने कोशिश की है इनकी बात सुने। कई कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं बात सुनते ही नहीं, कहते हैं अपनी मर्जी, हमें पता है हम कैसे काम कर रहे हैं। लेकिन हमने कोशिश की है कि इनकी बात सुने। तो हारिस भाई, जो हमारे एग्रीमेंट में जो स्टील लिखा था हमने, जो हमने सीमेंट का कहा था, जो हमने ब्रिक्स कही थी, वही ब्रिक्स यूज हुई हैं, वही सीमेंट बिल्कुल यूज वही हुआ है। हमने एग्रीमेंट जो किया था उसमें एफ स्टील हमने लिखा था, बेस्ट वे सीमेंट, और मतलब PR1 हमने दर्जा अव्वल की लिखी थी, वही प्रॉपर उसी पे इन्होंने काम किया, वही चीज़ें लगाई हैं जो इन्होंने एग्रीमेंट में लिखा है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ हमारे लिए बड़ी ऑनर की बात है। हारिस भाई जो है हमारे लिए जो भी इन्होंने कहा हमें बड़ा अच्छा लग रहा है। तो कोशिश करेंगे मज़ीद भी जितने क्लाइंट्स हों, जितने हमारे पास लोग आ रहे हैं। देखिए, हमारे पास सीधी सी बात है, इतना टाइम भी नहीं होता कि हम पूरे फैसल हिल्स के घर बनाने लग जाएं। हमें कोई रेट की समझ आती है, अगर हमें किसी प्रोजेक्ट की समझ आती है हम वही प्रोजेक्ट पकड़ते हैं। वैसे आते तो बहुत सारे लोग हैं, लेकिन इस क्वालिटी का काम हम लोगों को यही कहते हैं कि हमारे काम पे पहले आके विजिट करें। जिस क्वालिटी की हमारी ये कंक्रीट चल रही है, जिस क्वालिटी की मतलब कि हम एज़ पर ड्राइंग काम करें, हर बंदे की मैं बार बार कह रहा हूँ बस की बात नहीं है। तो जो लोग भी क्वालिटी वर्क करवाना चाहते हैं, देखिए हमारे रेट से नाराज़ ना हुआ करें। हम चीज़ क्वालिटी दे रहे होते हैं, इसी वजह से रेट भी थोड़े से ज़्यादा ज़रूर होते हैं। लेकिन रेट ज़्यादा ले लेना और क्वालिटी पे कंप्रोमाइज़ ना करना, यही सबसे अच्छी बात होती है। तो जो लोग भी फ्यूचर के अंदर फैसल हिल्स B17 के अंदर घर बनवाना चाह रहे हैं और इस लेवल का एज पर ड्राइंग काम करवाना चाह रहे हैं, डिज़ाइनर हाउस बनवाना चाह रहे हैं, आप एंड्रॉयड प्रॉपर्टी से किसी भी टाइम रब्ता कर सकते हैं।
कोशिश करेंगे इससे भी बेहतर काम करें। इंशाल्लाह फिर दोबारा मुलाकात होती है। अल्लाह हाफिज़।